गाइस, गुड मॉर्निंग। और आप सभी को मेरा प्यार भरा प्रणाम। आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। और अभी मैं जा रही हूँ सोमू को लेने के लिए स्कूल। मैं आ रही हूँ मार्केट के रास्ते। मम्मी लोगों को छोड़ के मम्मी गाँव गई आज, उनको गाड़ी में बैठाने गई थी। और मैं जा रही हूँ सोमू को लेने के लिए हवाई पट्टी के रास्ते। और आज मौसम बहुत अच्छा और धूप लगी हुई है, हल्की हल्की हवा भी चल रही है, लेकिन आज मौसम एकदम क्लियर और उल्टी जगह नहीं जाना। मिस्टी चल घर चल, ठीक है ना। तो शाम के 6:45 हो गया, आराम से सो रखे थे। दिन में स्कूल से लेके आई और खाना बनाया मैंने और कपड़े धोने थे, कपड़े धोए और फिर हम खा के सो गए थे। दिन में क्योंकि धूप होने लगी बाहर ना, मेरा धूप सेकने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा था, सर में दर्द था मेरा गर्मी से। और मैंने कहा ये शाम को खाना नहीं खाता ना, इसलिए मैंने उनको दिन में सुलाया इसको। ये भी सो गया था, ये अभी उठ रहा है और मैंने अभी चाय पी, दिन के बर्तन धुले अभी। इस समय अभी चाय पी रहा और टीवी भी देख रहा साथ में। और आजकल ना काफ़ी दिन बड़े हो गए ना, बीच में कुछ दिन पहले मतलब इस टाइम पे रात पड़ जाती थी, अंधेरा हो जाता। अभी तो काफ़ी उजाला है, 5 बजे तक उधर धूप दिख रही थी। चाय मत गिराना है, बिल्कुल चाय नहीं गिरनी चाहिए सोमो, इतना उजाला है अभी ये। लोगों की लाइट जल गई है। लाइट बंद करनी है, बाद में जाएंगे काम करेंगे। हो रहा है, रात हो गई है और सोमू का पढ़ाई का टाइम हो रहा है। ये देखो कमर के ऊपर खांसी हो रही, बहुत तेज, कल से बहुत तेज खांसी होने लगी इसको। खाए ना तो कचर बचर। और कल मौसम भी ठंडा था आजकल। और अब मैं इसको थोड़ा वो ABCD का रिवीजन करा रही हूँ घर की कॉपी में। और स्कूल का जो होमवर्क दे रखा था उसने तो कर लिया। और आज अजीब सा लग रहा है ना, परसों 2-3 दिन मम्मी लोग थे यहाँ पे, गुन्नू भी थी तो अच्छा लग रहा था। आज अलग से लग रहा है, अजीब सा। कल सोमू लोगों ने बहुत कॉमेडी की भाई यहाँ पे पढ़ाई में। क्या कॉमेडी की? सोमू चाची बन रखा था। ये देखो ना, ये आज ऐसे गिर रखे हैं अभी खिलौने ने। कल इनके लिए कैसे लड़ रहे थे दोनों, एक बोला मेरा बच्चा है, दूसरा बोला मेरा बच्चा है। क्या इसका नाम क्या है सोमू? इसका पिंटू। पिंटू कहाँ से लाए थे ये वो जंगल से जंगल में मिलते गए। हाँ जंगल में मिलता है, चलता नहीं ना। ये खिलौना का खाली इसको मजाक से जंगल से लाया। वो ये जंगल में खिलौने जैसे मिलते हैं। जंगल में दुकान थी। ये गिर गया मुझी। मैं इसको मुंह कहाँ पे है? वहीं पे। ये यहाँ पे क्या लगता है? मत कराएं, दरवाजा बंद कर दो उसको। यहाँ पे क्या लगता है? फिर अब पढ़ाई करो पहले। डॉगी का मुंह का है? उस डॉगी का मुंह। डॉगी मुंह नहीं है ना, दिखा दो। काली नोजी है। दिन में बहुत गर्मी होती है, बहुत ठंडा लग रहा है भाई शाम अभी रात के टाइम में ना। यहाँ पे उसका मुंह, ये छोटे छोटे को दिख रहा है इसका मुंह। चिंटू का मुंह कहाँ है? चिंटू का मुंह पे कहाँ है? चिंटू का मुंह कहाँ है? चिंटू का यहाँ पे है मुंह। पढ़ाते सोमू को जरा।
और खाना बनाती हूँ सोमू में। बिस्तर मत रखना है ऐसे करके। मैंने सोमू को पढ़ा के दाल चढ़ा दी है कि सोमू बोले मम्मी सब्जी खाने का मन नहीं कर, उसको भी खांसी हो रही ना और हल्का बुखार सा भी लग रहा है। तो मैंने बारीक वाली दाल अरहर की दाल रख दी इसमें, तो दाल रोटी खिलाऊंगी मैं उसको। और रोटी बनाती है तो दाल बनी रही है। बुखार में ना सादा खाना खिलाना ही चाहिए। तो खांसी हो रही है और कुछ ने खांस के ना उल्टी भी किया अभी, तो उसके लिए मैंने इसलिए दाल रखी है। वो लेट के टीवी देख रहा है वहाँ पे। खांसी लगातार हो रही है उसको, खांसी रात को सो भी नहीं पाएगा, खांस के बहुत दिक्कत होती है और उसको खांस के ना उल्टी आ रही है। तो मैं इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ और बनाती हूँ खाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। बाय, गुड नाइट, टेक केयर।